हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू एआई कार डॉक्टर। आज चेक करेंगे वोल्क्सवैगन passat। जो कस्टमर का कंप्लेन है कि वो गाड़ी पार्क करके आउट ऑफ सिटी गया और फिर उधर से आने के बाद वो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा। तो 2-3 मैकेनिक को उसने बुलाया, बट मैकेनिक बोला कि वो भाग गया। वो उसके समझ में नहीं आ रहा है क्या आ रहा है। वो उसको फिर से कॉल किया तो उसका कॉल रिसीव नहीं किया। तो आज वो मुझे कॉल किया और कॉल करके बुलाया कि गाड़ी चेक करने के लिए। तो आज जा करके उधर ही गाड़ी को चेक करना है और जो भी प्रॉब्लम है वहीं पे सॉल्व करना है, क्योंकि गाड़ी 2 मंजिल नीचे है और वहाँ से गाड़ी निकल नहीं सकती और वहाँ पे पूरा अंधेरा है। तो वो कस्टमर बोला कि एक बार आके गाड़ी चेक कर लो, जो भी आपको चाहिए लाइटिंग वाइटिंग का वो मैं ही व्यवस्था करके देता हूँ। तो आइए सीधे चलते हैं गाड़ी के पास, देखेंगे ऐसी क्या चीज़ है जो बच्चों को डरा रही है। आइए चलते गाड़ी के पास। आज मुझे ये गाड़ी चेक करने के लिए मिला। वोक्सवैगन की passat है ये गाड़ी। कस्टमर का कंप्लेन है कि गाड़ी वो इधर पार्क करके अमेरिका गया और उधर से आया तो गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हुआ फिर। तो आज ये गाड़ी देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम हो रहा है। इसमें 2-3 मिस्त्री आए और वो घूर के चल गए, बोले यहाँ पे गाड़ी नहीं हो सकता क्योंकि ये 2 मंजिल गाड़ी नीचे है। ये इसका चाबी है और चाबी इधर इसको लगा करके इसी को प्रेस करें तो क्लस्टर मीटर में लाइट आ जाता है और फिर क्लच दबाए तो गाड़ी स्टार्ट हो जाता है, बट क्लस्टर मीटर में लाइट ही नहीं आ रहा। बहुत देर ढूंढने के बाद ग्लो बॉक्स खोल करके देखे तो इधर दिख रहा है कि वायर बहुत सारा चूहा ने कट कर दिया है। इधर बहुत देर देखने के बाद बहुत अंदर में था तो ऐसा मालूम नहीं पड़ रहा था। बहुत प्रॉब्लम हुआ ढूंढने में। इसकी वायर यहाँ पे बहुत सारा वायर काटा। बहुत सारा वायर कट हो गया है, तो ऐसे तो जॉइंट होगा नहीं, इसके लिए पूरा डैशबोर्ड बाहर निकालना पड़ेगा। तो हम डैशबोर्ड को खोलते हैं और बीच बीच में आपको दिखाते रहते हैं, क्योंकि मैं अकेला हूँ तो पूरा वीडियो शूटिंग नहीं कर पा रहा हूँ। एयर बैग निकाल करके स्टीयरिंग भी ओपन कर लिया है और फिर इधर का कंसोल, गियर कंसोल भी खोलना रहता है और फिर इधर भी बहुत सारा फिटिंग रहता है। तो सारा 1 बाय 1 फिटिंग खोल करके आपको बीच बीच में दिखाता हूँ पूरा डैशबोर्ड निकालने के बाद। डैशबोर्ड खोल दे रहे हैं इसका पूरा। ऑटोमेटिक गियर के अंदर यहाँ पे 2 फिटिंग रहता, यहाँ फिटिंग रहता। चलो खोल के बाद दिखाते क्या है। डैशबोर्ड का जितना भी फिटिंग था सारा खोल दिए और डैशबोर्ड बाहर आ गया है। मैंने हाथ में पकड़ के रखा है। डैशबोर्ड को नीचे रखते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। डैशबोर्ड बाहर निकाल दिया और डैशबोर्ड बाहर निकालने के बाद देखो ऐसा गाड़ी दिख रहा है। और डैशबोर्ड निकालने के बाद जो है फिर एसी का पूरा फिटमेंट खोलना पड़ता है। एसी कंटेनर बाहर निकालने के लिए इधर यहाँ पे हीटर कॉइल के 2 पाइप रहते हैं। वो जो सामने दिख रहा है ब्लैक वाला, वो 2 पाइप हीटर कॉइल के रहते हैं और 2 पाइप एसी कूलिंग कॉइल के रहते हैं। जो 2 पाइप और 2 पाइप 4 पाइप खोलने के बाद ये पूरा जो एसी कंटेनर है वो बाहर आ जाएगा। उससे पहले ये जो गियर फिटमेंट कंसोल जो है वो निकालना रहता। और इधर जो है, इधर इसके अंदर आप दिख रहा है उसके अंदर ही वायर काटा है चूहा ने। तो पहले कंसोल, ये गाड़ी न्यूट्रल नहीं हो रहा तो ये अपना कंटेनर, ये कंसोल बॉक्स से नहीं निकल रहा। ऐसे ही कंटेनर निकाल लेंगे, उधर से पाइप खोल करके निकाल लेंगे। एसी कंटेनर निकालने के लिए जितना भी सारा वायरिंग है निकाल करके, ये जो ऊपर के साइड में जो वो रोड लगा हुआ है, जो अभी हम 4 नट इधर रहता है, 4 नट वो उस साइड में रहता है, ये सारा बाहर ही निकालना पड़ता खोल करके। उसके बाद ही एसी कंटेनर बाहर आएंगे। तो पहले ये वाला जो 4 नट इधर है पहले ये खोल लेते हैं, फिर 4 नट उधर है वो खोल लेंगे।
आइए फटाफट खोलते हैं। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है, थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर लेते हैं, आप लोग बने रहिए वीडियो में। सारा फिटिंग खोलने के बाद ये देखो इतना सारा वायर काटा है इधर अंदर, एक एक वायर को जोड़ना पड़ता है। ये सारा फिटिंग हमने खोल करके इस तरीके, ये सारा वायरिंग काटा है। पीछे से उसको वायर को खींच करके इस टाइप लेना पड़ेगा। इतना सारा वायरिंग काटा है, एक एक वायर को जोड़ना पड़ेगा देख देख करके। तो पहले वो वायर को खींच लेते हैं, खींच करके बाहर करेंगे। ये फ्यूज़ बॉक्स से खोलना पड़ता तब जा कर के पीछे वायर जाएगा। ये फ्यूज़ बॉक्स से खोल के अब ये एक एक वायर को बैठ करके जोड़ना पड़ता है, कलर कोड देख देख करके सारा वायर को एक एक कलर बाय कलर देख करके जोड़ लेंगे। आप लोग को अगर मेरा वीडियो पसंद आता है, कुछ इन्फॉर्मेटिव कुछ सीखने को मिलता है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, इससे हम लोग को मोटिवेशन मिलता है। आइए जोड़ लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। जो वायरिंग कटा हुआ था पूरा जॉइन कर लिए हैं और अभी देखते हैं, गाड़ी स्टार्ट करेंगे। मीटर लगा दिए और लाइट पकड़ लें, गाड़ी स्टार्ट मारना। ये है इसका ट्रांसपोंडर सेंसर और ये है इसका ट्रांसपोंडर रिसीवर यूनिट। मीटर लगा दिए, ये चाबी इसमें डालना, देखना गाड़ी स्टार्ट होती है नहीं होती है। बैटरी जोड़ दिया, जैसे कि देखो मीटर में लाइट आ गया है और गाड़ी ये पी पे है। क्लच दबा करके ये इसको प्रेस करना, जैसा कि देखो गाड़ी स्टार्ट हो गई है। बाकी अब ये सब फिटिंग करने के बाद दिखाते हैं आपको, तब तक के लिए वीडियो पॉज करते हैं। गाड़ी स्टार्ट हो गई है और एक बार गियर चेक कर लेंगे। एक बार गियर भी काम कर रहा, ठीक है। ये सारा चीज़ फिटिंग कर दिए हैं, जिस तरीके से खोले थे उसी तरीके से लगा देना है और फटाफट फिटिंग कर लेना है। ये एसी कंटेनर वगैरह जो भी है सब जैसा था वैसा फिटिंग कर दिए है। आइए फास्ट फॉरवर्ड कर लेते थोड़ा वीडियो को। गाड़ी पूरा फिटिंग हो गया, जैसा खोले थे वैसा ही पूरा फिटिंग कर लिए हैं एकदम मस्त से। एकदम देखिए कैसा फिटिंग हुआ, कहीं भी कुछ भी मिसिंग नहीं, ओरिजिनल फिटिंग जैसा खोले थे वैसा ही फिटिंग कर दिए। गाड़ी कंप्लीट हुआ। ये चाबी इसको डालना इधर, मिशन ऑन हो गया, इधर भी हो गया और ये गाड़ी स्टार्ट हो गया। इंजन हो गया चालू। आज के वीडियो में बस इतना ही। लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें वीडियो पे कौन से गाड़ी पे वीडियो बनाना है आप लोग कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, उससे हम लोग को मोटिवेशन मिलता है। थैंक यू सो मच, फिर मिलेंगे।